मैं आप लोगों को भी इस पर प्ले करके दिखा दे रहा हूं। तो दोस्तों कैसे हो आप सब? आई थिंक आप सभी एकदम मस्त हो गए। दोस्तों मेरा नाम है फैज और आप सभी देख रहे हो फैज खान FZ यूट्यूब चैनल। क्या आप लोगों का भी जो स्मार्टफोन है इसमें आप लोगों को साउंड का प्रॉब्लम हो गया है कि जब आप लोगों ने इसको लिया हुआ था तब इसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा था, लेकिन अब टाइम के साथ साथ ये बहुत ज्यादा स्लो हो चुका है? तो आप लोग इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को सिखाऊंगा कि अगर आप लोगों के भी स्मार्टफोन में साउंड का प्रॉब्लम हो गया, साउंड उसका बहुत ज्यादा स्लो हो गया है, तो आप उसको घर बैठे खुद से कैसे ठीक कर सकते हैं। तो करना क्या है, बस आप लोगों को इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखते रहना है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप लोगों से हमेशा की तरह बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी लोगों को ऐसी वीडियो चैनल पे देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को अपने स्मार्टफोन में स्लो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। जो मैं तरीका इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ आप लोगों को बस उसको फॉलो करना है, आप लोगों के फोन में स्लो साउंड की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। आप लोगों को ये सामने दिख रहा है, इसका मैं लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद आप इसको ओपन करिएगा। जब आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे आप लोगों के सामने इस टाइप का कुछ इंटरफेस आएगा। आप लोग इसको कट कर दीजिएगा। कट करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर वॉल्यूम सेट करने को बोला, आप लोगों को इसको फुल पे सेट करना पड़ेगा। जैसे आप इसको फुल पे सेट करेंगे उसके बाद आप लोगों को ऑटो क्लीनर का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने एक फ्रंट ऑप्शन आ जाएगा, एक ईयर का ऑप्शन आ जाएगा। ईयर का मतलब ये वाला स्पीकर और फ्रंट का मतलब है ये वाला स्पीकर। आप लोगों को बस प्ले करके छोड़ देना है। इसमें से एक साउंड एक ऐसा बीप करेगा जिससे आप लोगों के पूरा स्पीकर क्लीन हो जाएगा। मैं आप लोगों को भी इस पर प्ले करके दिखा दे रहा हूं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस तरीके बीप करता है। यहाँ पर परसेंटेज चल रहा है जिसमें आप लोगों को टोटल 100% इसको होने देना है। तो 100% हो जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर एक साउंड प्ले का डेमो देता है कि आप लोग यहाँ पर प्ले करके देख सकते हैं कि इसका साउंड इंक्रीज हुआ या नहीं हुआ। तो मैं आप लोगों को प्ले करके दिखा दे रहा हूँ। तो मेरे अकॉर्डिंग तो ये अच्छा खासा इंक्रीज हो चुका है, जो पहले बहुत ज़्यादा स्लो था। एक्चुअली ये जो बीप निकलता है ना उसके थ्रू आप लोगों का जो स्पीकर है ना ये क्लीन हो जाता है। अगर ये करने से आप लोगों का 100% सही नहीं होता है तो आप लोगों को किसी ना किसी अपने मोबाइल टेक्नीशियन को दिखाना पड़ेगा। और आप लोगों में से 90% लोगों का मैं बता दे रहा हूँ कि इसी तरीके से आप लोगों का स्पीकर में अगर स्लो साउंड का प्रॉब्लम है ना तो वो सही हो जाएगा। उसके बाद आप लोग बैक करके एक बार ये जो ईयर वाला है ना इसको भी कर लीजिएगा, तो आप लोगों का ये स्पीकर भी क्लीन हो जाएगा। मैं आप लोगों को क्लीन करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर ये कुछ इस टाइप का साउंड करता है, जैसे मैं आप लोगों को माइक को पास करके दिखा दे रहा हूँ। तो आप लोगों को ये दोनों ही साउंड 100% हो जाने देना है। जैसे आप लोगों का 100% हो जाएगा ना, आप लोगों का फ्रंट स्पीकर और आप लोगों का जो ईयर स्पीकर है ना ये पूरा क्लीन हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को साउंड क्वालिटी देखेंगे तो आप लोगों को पहले से बेहतर दिखेगी। आई थिंक दोस्तों आप सभी लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को थोड़ी सी भी वीडियो पसंद आई हो ना तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करना, इसे अपने दोस्तों के भी साथ शेयर करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप लोगों को ऐसी वीडियो चैनल पे देखने को मिलेगी। अगर आप लोगों को किसी टॉपिक पे कोई वीडियो चाहिए तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा अपना नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक के ऊपर लेके आऊं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।